नाभि मुझे ऊपर ऊपर खिसकी भी लग रही है। ऊपर आ जाइए, सेट कर दीजिए। ब्लोटिंग भी होती है शायद इनको, ब्लोटिंग की वजह से हो रहा है, पेट भी भारी फूला फूला रह रहा है, काफी फूला हुआ है। दोनों घुटना मोड़ेंगे, ठीक है। धीरे से स्लोली मेरे साथ डाउन लेके आएंगे, लेके आओ, डाउन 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 डाउन। लो जी, सेट हो गई है ये। सही है, डन है।